कोडीन का मामला पूरे प्रदेश में ही नहीं पूरे देश में एक तरह से जाल के रूप में फैला है। अब उस समय आएगा तो उसके ऊपर आप कोई बात कहोगे तो कहेंगे अभी प्रश्नकाल पूरा हो जाए। सुन लें, चर्चा की मांग कर रहा हूँ, अभी तो चर्चा की मांग कर रहा हूँ, चर्चा की मांग। जो कोडीन सिरप की बात ये कर रहे हैं, एक भी नोट नहीं हुई इससे। चर्चा करो। कोडीन पर गंभीर विषय चर्चा कराएंगे ना। नहीं, अगर गंभीर विषय है तो आप चर्चा चाहते हैं, आप नियम 56 के अंतर्गत अपनी बात कहिएगा ना जब आएगा तो। एक सेकंड, आपने कौन सी चर्चा के ऊपर नोटिस दिया? आपने कोई नोटिस दिया नहीं और वेल में आकर कहते हो चर्चा कराइए। चलिए अपने स्थान के ऊपर चलिए, 56 दिया मैंने, उसको स्वीकार किया। चलिए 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 चलिए, आप चलो प्लीज चलो। माननीय अध्यक्ष जी, स्थान ग्रहण करें। कोडीन का मामला पूरे प्रदेश में ही नहीं पूरे देश में एक तरह से जाल के रूप में फैला है और ये बहुत दिनों से चला है। इसकी नोटिस WHO ने भी ली है और तमाम संस्थाओं ने इसको गंभीरता से लिया है। इसमें सैकड़ों बच्चों की जान भी गई है, इसमें हजारों रुपए का धंधा भी हुआ है। इसकी जानकारी सरकार को पहले हो जानी चाहिए थी। सरकार के पास इंटेलिजेंस है, सरकार के पास खुफिया एजेंसियां हैं, इनको पहले इसकी जानकारी हो जाती और उसके हिसाब से कार्रवाई की गई होती तो ये सैकड़ों लड़कों की जान को बचाया जा सकता था। आज बड़े पैमाने पर इसमें हजारों की जान को बचाया जा सकता था। आज बड़े पैमाने पर इसमें हजारों करोड़ों का घपला हुआ है। मेरा निवेदन सुन ले, हजारों आपने आप सुन ले। अब उस समय आएगा तो उसके ऊपर आप कोई बात कहोगे तो कहेंगे अभी प्रश्नकाल पूरा हो जाए। सुन लें, हजारों करोड़ों का घपला हुआ, समय सुनेंगे, आरोप प्रत्यारोप चल रहा है, सब कुछ सुनने तो के लिए तैयार है सरकार। आपको आग्रह था कि इस पर चर्चा करा लें और माननीय मुख्यमंत्री जी सरकार का पक्ष स्पष्ट करें। रोज हम लोगों का भी ये कहा जाता है समाजवादी पार्टी के लोग हैं। मेरी मांग है कि अगर समाजवादी पार्टी के लोग हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन साथ ही जो दूसरे लोग भी इसमें सम्मिलित हैं उनके घरों पर भी कार्रवाई की जानी चाहिए। बैठिए, चलिए बैठिए, धन्यवाद। अरे जैसा मैं चर्चा की मांग कर रहा हूँ, अभी तो चर्चा की मांग कर रहा हूँ, चर्चा ना तो अभी वो माननीय अध्यक्ष जी, एक भी जो कोडीन सिरप की बात ये कर रहे हैं, एक भी नोट नहीं हुई इससे। एक भी नोट उत्तर प्रदेश में एक भी नोट नहीं हुई। ये दोनों चीजों को क्लब कर रहे हैं। आपने नोटिस एक्सेप्ट किया है, या तो अगर अभी सुनना हो, ये तरीका नहीं है हमारे। उसको सुनेंगे, उसको सुनने के लिए तैयार हैं। कोडीन पर जब आप धोखा देंगे तो सरकार जवाब देगी। चर्चा करो। कोडीन पर सरकार पूरी तरीके से तैयार है। सरकार ने बड़े पैमाने पर बड़े बड़े लोगों के खिलाफ कार्रवाई की है। ये इनके पास नकारात्मक सोच के अलावा कोई एजेंडा नहीं है। केवल निगेटिविटी फैलाना, केवल समाज में गुमराह करना, इनका एजेंडा है गुमराह करना। एक भी मौत कोविड कब सिरप से नहीं हुई, एक भी मौत नहीं। चलिए बैठिए। आपका नोटिस हमने लिया है। आपका नोटिस आपने देखिए, आपने नियम 56 में नोटिस दिया है। वो सब करेंगे, अभी जवाब आएगा तो आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी। नहीं, आपने दिया ना, आपकी सुनेंगे। आप चलो अपनी स्थान के ऊपर, प्रश्नकाल चलने दीजिए। प्रश्नकाल के बाद जिस समय उसका समय आएगा तो सुनेंगे, सरकार जवाब देगी। जो आप तथ्य लेकर आए हैं वो वास्तविकता सरकार आपके सामने रखेगी। आप लोग चलो प्लीज। अगर आपने चर्चा करानी है तो आप बैठो, अगर आपने सिर्फ एक तरफा बात करनी है तो वो बात उचित नहीं है। आप लोग चलो प्लीज, आप लोग अपने स्थान पर चलो। माननीय नेता प्रतिपक्ष
माननीय नेता प्रतिपक्ष, आप इनको बोलो चलो हम सुनेंगे आपकी बात, हम सुनेंगे। आप इस पर चर्चा मांग कर लीजिए, शुरू खत्म हो जाए। आप अपने विषय तो आए पहले। नहीं, हम कहते हैं, लेकिन आप माननीय अध्यक्ष जी इस पर चर्चा कराने की बात। देखिए, आप कोई विषय बताओगे, उसके बाद सरकार अपना पक्ष रखेगी। आपका विषय आएगा, सरकार पक्ष रखेगी, उसके बाद अगर मैं समझूंगा कि जवाब सही तरीके से नहीं आया तो फिर मैं उसके ऊपर चर्चा कराने के लिए भी सोचूंगा। लेकिन अभी वो समय नहीं है, अभी वो स्थिति वो स्थिति नहीं आई है। आप पहले अपनी बात तो कहो, आप बिना बात कहे हुए चर्चा कराना चाहते हो। आपके लिए हम लोगों ने जो चर्चा की मांग की है और नियम 56 में दिया, हमारी चर्चा स्वीकार कर लीजिए। नहीं, आपने नियम 56 में बोला है, तो नियम 56 जब आएगा तभी तो आप सुनेंगे कि पहले सुन लेंगे? जब नियम 56 आएगा, पर हमारे नियम 56 भी दिया गया है। हाँ जी, दिया आपने। तो आप चर्चा मांग लीजिए, अभी चले। ये मेरी बात सुनिए ना, माननीय नेता प्रतिपक्ष, आप अध्यक्ष रहे हो, अभी जिस समय आपने नियम 56 मैंने आपका स्वीकार कर लिया। नहीं, ठीक है, आपका नियम 56 सुनूंगा, सरकार का पक्ष सुनूंगा, तो दोनों का पक्ष सुनने के बाद अगर मुझे लगेगा कि उत्तर सही नहीं आया तो मैं उसके ऊपर चर्चा के बारे में सोचूंगा। लेकिन अभी मैं कैसे कह सकता हूँ? अभी मैं नहीं कह सकता। अभी तो आप अपनी बात रखिए। माननीय संसदीय कार्य मंत्री ने बताया कि कोई भी एक भी मौत उत्तर प्रदेश में कोडीन से नहीं हुई, और आप ये भ्रम फैला रहे हो कि मौतें हुई हैं, वो एक भी मौत कह रहे हैं कि नहीं हुई। तो एक भी मौत नहीं हुई तो सरकार अपना पक्ष रखेगी। अगर सरकार अपना पक्ष के बाद आप उसका प्रमाण दीजिएगा, आप प्रमाण देंगे तो फिर उसके ऊपर विचार करेंगे। चर्चा कराएं, पहले गंभीर विषय पहले चर्चा कराएं। नहीं, आपने बात करनी है तो करिए, नहीं तो पढ़ा जाए। मेरे पास बहुत अच्छा तरीका 12-20 तक का। चलिए चलो, प्लीज चलिए। कमाल भाई चलो प्लीज, चलिए हो गया, चलिए। हैं, गंभीर विषय चर्चा कराएंगे ना? नहीं, अगर गंभीर विषय है तो आप चर्चा चाहते हैं, आप नियम 56 के अंतर्गत अपनी बात कहिएगा ना जब आएगा तो। व्यवस्था यह है कि जिस समय नियम 56 आपका स्वीकार किया है, नियम 56 आएगा तो आपकी बात सुनेंगे। चलिए। नहीं, मैं पहले कैसे कह सकता हूं किसी बात की चर्चा को? विषय आया नहीं, ना आपने विषय रखा है, ना सरकार ने जवाब दिया है। दोनों तरफ से जब तक नहीं आया तब तक मैं चर्चा कैसे मान सकता हूं? नहीं, आई एम सॉरी, मैं नहीं मान रहा। आप अपनी बात रखिए, सरकार का पक्ष आएगा उसके बाद विचार करेंगे ना। ऐसे कहां से होता है कि चर्चा करा लें? आप मेरी बात सुनिए। आप इतने विद्वान हैं, एक सेकंड, आप इतने विद्वान हैं, एक सेकंड, आप इतने विद्वान हैं, और आप माननीय नेता प्रतिपक्ष जो अध्यक्ष हैं उनसे आपने कौन सी चर्चा के ऊपर नोटिस दिया है? एक सेकंड, आपने कौन सी चर्चा के ऊपर नोटिस दिया है? आपने कोई नोटिस दिया नहीं, और वेल में आकर कहते हो चर्चा कराइए। चलिए अपने स्थान के ऊपर चलिए। 56 दिया, मैंने इसको स्वीकार किया। चलिए आप चलो, प्लीज चलो। अगर आप चाहते हो कि सकारात्मक चर्चा हो, आज आपने जो प्रश्न आप देखिए, प्रश्न आप देखिए, प्रश्न चिकित्सा से संबंधित है, सारे महत्वपूर्ण विषय हैं। आयुष से संबंधित है, चिकित्सा से संबंधित है, खाद्य सुरक्षा से संबंधित है, बाल विकास से संबंधित है, सारे महत्वपूर्ण विषय हैं जिसके ऊपर प्रश्न लगे हैं। आप चलो प्लीज, कमाल भाई, माननीय नेता मुख्य सचेतक, चलो, माननीय नेता सदन, सॉरी, माननीय नेता प्रतिपक्ष, माननीय नेता, अब चलो, हो गया आपका विषय आ गया। चलिए, हो गया। माननीय शिवपाल जी बोले चलो, हो गया। सुरक्षा आप मत दो उनको। चलिए 5 मिनट और चल लें। चलिए, हो गया भाई, हो गया। 10 मिनट हो गया, आप वो कर दो। चलिए, प्लीज। अब मैं इससे ज्यादा टाइम नहीं लेता। मेरे को आगे निर्णय लेने के लिए विवश होऊंगा तो फिर पीछे वापस नहीं आ पाऊंगा। चलिए प्लीज, मैं आपका नियम 56 लूंगा। आप उसके ऊपर आप अपनी बात कहिएगा ना, आपको बात कहने का अवसर है। बैठ जाओ। आप कहिएगा। चलिए प्लीज, चलिए। चलो।